अस्सलाम वालेकुम। तो दोस्तों अज मैं दाना मिक्स करन लगा ही तो मैं क्या दोस्तों दसा आ मेरे परिंदे ने माशाल्लाह बहुत प्यारे परिंदे। इन्हां दे बारे में तुहानूं इन्हां दे नाम जिहड़े बाद च दसदा। सब तो पहले असी दाना मिक्स करन लगे पूनम वालियां दा इम्तियाज़ चों लिआंदा दाना लाल कंगनी बाजरा है। सब तो पहले बाजरा पा लिया, अंदाजे ना कोई पा लिया अद्धा क किलो बाजरा। अद्धा क किलो बाजरा पा लेना वा। थोड़ा बहुता घट्ट वध हो जाए तो कोई मसला नहीं, परिंदे खा लेंदे जिन्ना को उन्हां दा दिल करे। उस तो बाद मैं लाल कंगनी लै ली है, थोड़ी जी लाल कंगनी पा ली, यानी कि पाइया का कह लो लाल कंगनी है। उस तो बाद चीना, चिट्टा चीना, वाइट चीना, वाइट चीना पा लिया 3 कपा। जई है, जई पा ली थोड़ी पई सी मेरे को। सूरजमुखी के बीज ने, परिंदे बड़े शौक ना खाते ने ये लव बर्ड। तो सूरजमुखी के बीज पा ले। हुण सर्दियों का मौसम है माशाल्लाह, ज़्यादा शौक ना खाते आ, गर्म नाले होंदे आ परिंदे लिए बहुत मुफीद है। तो उस तो बाद जी भंग दे बीज है, ये परिंदे बड़े शौक ना खाते ने, मगर इन्हां दी मकदार घट्ट रखी दी है। ये तकरीबन स्टाक ही बड़े आ, इस जिन्ने क दाना मैं मिक्स कर रहा उस हिसाब नाल, यानी कि मैं 2 किलो दाना मिक्स किया। ये मिक्स हो गया माशाल्लाह, बहुत प्यारी फीड बन गई है। मेरे को ना एक अद्धी चीज़ घट्ट है, यानी कि कह लो कि वो मैं इस्तेमाल नहीं की, जिद्दां बरीक कंगनी लाल वो नहीं है। कोकटल का माशाल्लाह पेयर है, बहुत अच्छा पेयर है। लबीनो का पास्टल एग्जीबिशन, आस्ट्रेलियन सादा चिड़ी है, मादी अंडिया ते बैठी हुई है। तो एल्बीनो फिशरी, तो फिशरी का पेयर है। तो एग्जीबिशन माशाल्लाह बहुत प्यारे बर्ड्स ने।